झूठ का सहारा नहीं लेना चाहिए। ये तो प्रोपेगेंडा तो खूब जानते हैं। अब कश्मीर की आवाज़ ये है कि भाई यहाँ कत्ल गारत जारी है, मासूम लोग मारे जा रहे हैं। कहना चाहिए हम पाकिस्तान के साथ अमन से रहना चाहते हैं और खून खराबा बंद होना चाहिए, और वो कहें कि हम पाकिस्तान से बात करना चाहते हैं और इन मिलिटेंट्स के साथ भी बात होनी चाहिए। आखिर बातचीत का दरवाज़ा खुलना चाहिए। और इसका मुझे अंत नहीं दिखता है। आज भी देखिए कहीं रजौरी में एनकाउंटर, कहीं और एनकाउंटर रोज़ होते रहे, और हुकूमत रोज़ चिल्लाती रहती है कि मिलिटेंसी ख़त्म हो गई। अब बताइए मुझे, क्या मिलिटेंसी ख़त्म हो गई? ये ख़त्म नहीं होगी जब तक कोई रास्ता न ढूंढा जाए जिससे अमन आ सके। लड़ाई से अमन नहीं आता है, बातचीत से अमन आता है। After these twin shockers, the leaders of opposition bloc are left running for cover. While they deflect and target the BJP, they fall short for openly condemning these statements. Well, I mean, who is preventing General VK Singh to isolate Pakistan? And we should isolate Pakistan. We have been isolating Pakistan, and last 2 decades we have been doing this. But as far as boycotting Pakistan is concerned, so we are not playing any bilateral series with them. You know, neither India team is going to Pakistan nor Pakistan team is being invited to India. As far as World Cup or Asia Cup are concerned, these are international events where a policy had been formulated in which government of India had also allowed. I see in other sports Pakistan teams are coming here and they are going there. Only cricket is being singled out. That is not correct. देखिए, वो तो विदेश नीति है, सरकार क्या फैसला करती है। लेकिन ये जो हुई वहाँ पे घटना, कई साल के बाद इतनी बड़ी घटना हुई है। 3 हमारे जो है स्वर्गवास चले गए। एक कर्नल साहब थे, एक मेजर साहब थे, एक वहाँ के DSP थे। ये बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण है। पीछे क्या है, उनके बच्चे रह गए, कितनी तकलीफ में हैं। सबको, सरकार को भी पूरी मदद करनी चाहिए और इस बात को गंभीरता से लेना चाहिए सरकार। But the Indian government sends a clear and unambiguous message that there will be no talks with Pakistan. It should instead be isolated and cornered. जो है सोचना चाहिए, क्योंकि जब तक हम अलग थलग नहीं करेंगे पाकिस्तान को, नहीं तो उनके लिए बिजनेस एज नॉर्मल। हाँ जी ठीक है, बॉलीवुड वाले आ जाएंगे हमारे यहाँ, क्रिकेट मैच खेलने वाले आ जाएंगे हमारे यहाँ, सब ठीक है, चंगा है जी, कोई दिक्कत नहीं है। शहादत हुई है सर, उस पर क्या? वही मैं कह रहा हूँ कि अगर उसके ऊपर दबाव डालना है तो उसको अलग थलग करना पड़ेगा। उनको पता चलना चाहिए कि आप नॉर्मल चीज़ों के अंदर हमारे साथ रिश्ता तब तक नहीं कर सकते जब तक आप खुद नॉर्मल नहीं हो। On the aspect of Mr. Farooq Abdullah and his dynasty and his family have ruled and governed and misgoverned and misruled Jammu and Kashmir for many, many years. They have been primarily responsible, their politics have been primarily responsible for decades of deprivation, decades of people of Jammu and Kashmir suffering from lack of rights, suffering from lack of economic opportunity, and suffering from the scourge of terrorism. So I think he is the least appropriate person to comment on what is right and wrong for the people of Jammu and Kashmir. बहुत ही संवेदनशील विषय है। जम्मू कश्मीर में जो हुआ है, मैं उन सभी परिवारों को अपनी संवेदना देना चाहूँगा। तो बहुत दुर्भाग्य की घटना है। मुझे लगता है कि आतंकवादी जो अपना एक कड़ी कार्रवाई के कारण बैकफुट पे हैं, उनके पास आज इस प्रकार की घिनौनी घटना करने के अलावा कोई रास्ता नहीं है। लेकिन अधिकांश जम्मू कश्मीर में जो पहले हालत थे, उससे आपने देखा है कि गत 4 वर्षों में कितना बड़ा बदलाव आया है। अब 4 वर्षों में एक आपने पथराव की घटना नहीं सुनी।